गीज़र चलता है लेकिन धमाका करके चलता है। तो इसके मसाइल को आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आसिफ मिर्ज़ा, आपको आसिफ इन्फो में खुशामदीद कहता हूं। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले जो धमाका होता है ना, इसकी जो मेन रीज़न है वो ये तारें जो है ना, ये सही से नहीं होने देते। तो ये है कि इस तार को आप अच्छे से अंदर घुसेड़ना है, ठीक है, और इस तार को भी और इस तार को भी। अमूमन क्या होता है, यहाँ पर स्पार्किंग होती है, यहाँ पर स्पार्किंग नहीं होती, इसलिए गैस यहाँ पर जमा हो जाती है। तो इसलिए इफेक्टिव स्पार्किंग ना होने की वजह से जब गैस ज़्यादा जमा हो जाती है तो फिर बम करके आग लगती है। तो इसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? पहला ये तरीका है कि आपने यहाँ पर केबल को अच्छे से लगाना है। दूसरा, इसको उतार ले। जो ये वाले कॉइल है ना, अगर इसकी डिस्टेंस यहाँ से थोड़ी बहुत ज़्यादा है तो इसको आपने प्रेस करके थोड़ा सा नीचे कर देना है ताकि स्पार्किंग एक अच्छा करंट यहाँ पर पैदा हो सके। इसके साथ भी आपने यूँ ही करना है। तो ये जो डिवाइस है ना, इसके साथ एक यहाँ पर लिखे होते हैं SV1 V2। तो जो एस वाली केबल है ना, वो जिसके साथ लंबी तार लगी हो ना, उसके साथ लगी होनी चाहिए। तो इससे भी धमाका होने के चांस कम है। तो इसलिए आपने इसको थोड़ा सा करीब करना है ताकि यहाँ पर स्पार्किंग अच्छी हो सके, फ्लेम जल्दी हो। अच्छा, इसकी एक चीज़ ये भी होती है, ये सेल है ना, ये वीक होते हैं, तो सेल भी आप बदल कर देखिए, तो उससे भी उम्मीद है कि स्पार्किंग अच्छी होगी और धमाके से नहीं होगी। 2 पॉइंट हो गए। तीसरा, आपने इसके ऊपर ना थोड़ा सा रेकमार भी लगाना है इधर, क्योंकि बाज़ को इसके ऊपर भी कार्बन जम जाती है, तो जिसकी वजह से स्पार्किंग अच्छे से नहीं होती। तो इसलिए ये धमाके के साथ होता है। इसके बाद जो अगला है ना काम, वो ये है कि अगर इससे भी ना हो तो इसका मतलब है कि फिर आपकी गैस का यहाँ से प्रेशर ज़्यादा है। तो ये वॉल लगा होता है, इससे भी इसे कम करके कंट्रोल करके एक ऐसी जगह पर सेट कर सकते हैं जिसमें धमाका ना हो। और अगर फिर भी ना हो तो आखिरी ऑप्शन ये है कि आप इस तरह का मिल जाता है ये रेगुलेटर, ये आपने यहाँ पर लगा लेना है, इसके बाद इसका पाइप। तो इंशाल्लाह इससे भी धमाका इसके साथ आपका इंस्टेंट गीज़र नहीं चलेगा, बिल्कुल नॉर्मल चलेगा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा मसला होता है ना, वो ये केबलें ठीक ना लगी होने की वजह से होता है। और ये मन होता है जब हम किट वगैरह रिप्लेस करते हैं या कारीगर के पास भी काम से आता है तो वो फिर जल्दी जल्दी लगा के जल्दी रहता है, क्योंकि आजकल ऐसा होता है कि बाज़ का जब कारीगर आता है तो गैस नहीं आती, तो फिर हम उसको चेक नहीं कर सकते। एक ही गुजारिश है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और अपनी राय का इज़हार इस वीडियो में ज़रूर करना है कमेंट्स में। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट अच्छी वीडियो में। सोने के लिए अल्लाह हाफिज़।